ଦେଖିथिबे कुकुर मानकर एक अजब अभ्यास थाए। से अभ्यास हेउछि गाड़ी पछरे दौड़िबा। सेमाने एते रागिकी दौड़ी थांती जे जेमिति पूरा गाड़ी को सेमाने दांतरे कामुडी ओलटाई देबे आ ड्राइवर को कामुडी खाई देबे। तबे आपण माने जानते कि एमाने गाड़ी पछरे काहेकि दौड़ी थांती? मुख्य कथा होची बेले बेले सेमाने गोटिए गाड़ी को ही टार्गेट कर देई थांती। आसंतु जानिबा काहेकि एमाने गाड़ी पछरे दौड़ंती। कुकुर माने पीछा करिबार चारोटी मुख्य कारण रहिछि। आपण माने कुकुर को देखुथिबे सेमानकर प्रायतः कार और बाइक रो चक्का उपरे परिश्रा करिबार अभ्यास थाए। आ कुकुर जेतेबेले एमिति करंती सेतेबेले सेमानक स्थान बाछि देइथांती। आपणको गाड़ी बाहर थिबा बेले आपणको गळीर कुकुर सेठारे परिश्रा करी तांको स्थान निरूपण कर देइथांती। आउ जेतेबेले आपण एही गाड़ी को नै जाइथांती सेतेबेले आपणको ऑफिस रो आखपाखर कुकुर दूररु कार गंध बारी भुकिबाको लागंती। तबे अन्य स्थानर कुकुरଙ୍କ परिश्रार गंध को उक्त स्थानर कुकुर सहजरे ग्रहण करि पारि नथांती। फଳରେ ସେମାନେ ଭୁକିବା ସହ ଉକ୍ତ କାର ପିଛା କରିଥାନ୍ତି। ତେବେ ଏହି ସମସ୍ୟାର ଏକ ସହଜ ସମାଧାନ ରହିଛି। ଆପଣ କୁକୁରଙ୍କ ସହ କଥା ହୋଇ ସେମାନଙ୍କ ରାଗ ଶାନ୍ତ କରନ୍ତୁ ଓ ଗାଡ଼ିର ଗତିକୁ ଧୀର କରି କାଚ ଖୋଲି କୁକୁରଙ୍କ ଆଡ଼କୁ ହସି ଚାହାନ୍ତୁ। ଏଥିରେ ସେମାନଙ୍କ ଝଗଡ଼ା ଶେଷ ହୋଇଯିବ। खाली गाड़ी नुहे बाइक और पिलांक पछरे मध्य दौड़ंती काहेकि ना अस्तल्ले सेमाने शिकारी जंतु होइतांती। सेतिपाई शिकार खेल खेलिबा एमानक पई मनोरंजन धर्मी होइताए। एथिस आमे कुकुर को पाळुथिबारु सेमाने बहुत बुझिबा सुझिबा चरित्रर होइतांती। सेमाने बॉल पछरे दौड़ी काम चलाई नियंती। आउ असलरे आपनको कोनोसी क्षति पहुंचाइबाकू सेमानको उद्देश्य नथाए। आपनको ध्यान केंद्रित करिबाकू सेमाने विभिन्न प्रकार चेष्टा करिथांती। कुकुर माने गाड़ी तळे सोइथिबार आपण विभिन्न समय रे देखिथिबे। सही समय रे सेमानको लागि थाए कि एही जागा सेमानको पई निज जागा और निज घर अटे। मात्र जेतेबेले गाड़ी स्टार्ट हो जाए सेतेबेले कुकुर माने रागी जाइथांती। एहार मध्य एक मजेदार कारण रहिछि। गाड़ी चलिबा द्वारा वास्तव रे सेमानको लागे सेमानको घर भांगी जाउछि। सेति लागि सेमाने गाड़ी पछरे खूब जोरे दौड़ी थांती। रास्तार गाड़ी चलप्रचल करुवा बेले कुकुर माने सामना को चली आसंती। हुसियार थिबा कुकुर माने तो एथिरे बंची जाइथांती। मात्र केतेक समय रे कुकुर छुआ एथिरे बळी पड़ी जाइथांती। तेबे
मरी जाइथिबा कुकुरर परिजनक आखिरे उक्त हत्याकारी गाड़ीर चित्र छापी हो जाइथाए। जेतेबेले कुकुर माने सही परि रंग किबा सही आकारर गाड़ी को देखंती सेमाने सेमानक पिलार मृत्युर घटना आखि आगरे नाची जाइथाए। फଳରେ ସେମାନେ ପ୍ରତିଶୋଧ ପରାୟଣ ହୋଇ ଉକ୍ତ ଗାଡ଼ିକୁ ଆକ୍ରମଣ କରିଥାନ୍ତି। ଯଦି ଆପଣ ଆପଣଙ୍କ ପଛରେ ଦୌଡୁଥିବା କୁକୁରର ଅସହାୟତା ବୁଝିପାରିବେ ତେବେ ଆପଣ କେବେ ବି ସେମାନଙ୍କ ଉପରେ ରାଗିବେ ନାହିଁ।